नमस्कार दोस्तों, मैं राज आपके अपने आसान ज्ञान चैनल पे आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं एक ट्रिक आपके सामने लेके आया हूं। वो ट्रिक मैंने पहले भी एक बार लाई आपके बीच में। मैंने एक वीडियो बनाया था कुछ समय पहले कि आप रेलवे रिजर्वेशन कर सकते हैं सेम डे बिना तत्काल के। मतलब आज आपको जाना है तो आज ही की तारीख में आप बिना तत्काल के कंफर्म सीट बुक कर सकते हैं, और उसके लिए मैंने लाइव डेमो भी दिया था। मैं दिखाया था वो वीडियो कौन सा था मेरा। मैं आपको वीडियो प्ले तो नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अभी आपको दिखाया था वो वीडियो कौन सा है। बहुत से लाइक्स भी आए मुझे उस वीडियो पे, लेकिन कुछ लोगों ने कमेंट किया नेगेटिव। जैसे मान लीजिए ये जिसे मैं बता रहा हूँ आपको, जो वाला वीडियो है वो लगभग 50,000 के ऊपर व्यूज है इसके। और ये वीडियो को मैंने लाइव डेमो देख के दिखाया था आपको। जो टिकट बुक करके दिखाई थी वो मैंने डेमो करके दिखाया था आपको लाइव। फिर भी लोगों ने कमेंट किया कि ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। इस तरह से मुझे कमेंट्स आए हैं, बहुत से लोगों के रिप्लाई आया है मेल पर। दोस्तों मैं वापस से फरवरी में, आज 2018 में वापस से वही लाइव डेमो फिर से दिखा रहा हूँ, अभी करंट डेट का, जिससे कि आपको ये कंफर्म हो जाए कि मैंने जो ट्रिक दिखाई है वो जेन्युइनली वर्क कर रही है। वो कोई फेक ट्रिक नहीं थी, वो बिल्कुल सही ट्रिक थी। तो दोस्तों हम देख लेते हैं वीडियो की वो क्या है। उसके पहले जिन व्यूवर जो पहली बार मेरे वीडियोस को देख रहे हैं उनको मैं कहना चाहूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस तरह के वीडियोस आप फ्री में अपने मोबाइल पर और लैपटॉप डेस्कटॉप के ऊपर अपडेट्स में पा सकें। तो चलिए हम शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको ले जाता हूँ जिस साइट की मैं बात कर रहा हूँ। अच्छा दोस्तों, मैं एक चीज़ और आपको बता दूं कि इस बार मैं वेबसाइट की लिंक ही नीचे अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, ताकि आप कोई गलत जगह पे नहीं चले जाए। कई बार क्या हो रहा है कि मैं आपको वेबसाइट का नाम बता रहा हूँ, हो सकता है कोई गलत वेबसाइट पे जा रहे हो, गलत लिंक पे जा रहे हो आप। साइट तो इंडियन रेलवेज की ही है वो, लेकिन हो सकता है कि आप सही लिंक पे नहीं जा रहे हो। इसलिए इस बार मैं डायरेक्टली वो लिंक भी आपको दे रहा हूँ। ये मैंने लिंक पेस्ट कर दी यहाँ पर। आप चाहे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके डायरेक्टली इस लिंक पे जा सकते हैं। ये मैं लिंक पे चला गया हूँ। ये देखिए करंट बुकिंग अवेलेबिलिटी, इस पे चले गए हम लोग। अब जैसे मुझे आज देखना है कि जैसे आज की तारीख है 11/2/2018, मुझे देखना है इंदौर से भोपाल के लिए कौन सी ट्रेन है। मैंने टाइप किया है इंदौर, फिर मैंने टाइप किया है भोपाल। ओके, मुझसे एक सिक्योरिटी कैप्चा क्वेश्चन आएगा। 851 प्लस 40 891। आगे बढ़ते हैं हम। ये देखिए इंदौर से भोपाल जाने वाली जनरल कोटा में, जनरल कोटा लिखा हुआ है। जितनी ट्रेन आज जाने वाली है उन सब की लिस्ट आ चुकी है, उनका नाम आ चुका है और डिपार्चर टाइम आ चुका है। जैसे कि अभी मैं आपको लगभग बता देता हूँ, मेरी घड़ी में बज रहे हैं लगभग 3:30। और अब मैं देख लेता हूँ आपको कि 5 बजे, देखिए एक 5 बजे की ट्रेन दिख रही है, नर्मदा एक्सप्रेस, जो 5:15 जाने वाली है। इसके स्लीपर क्लास में देख लेता हूँ कोई टिकट अवेलेबल है क्या। बिल्कुल दोस्तों, आज की तारीख में 87 सीट्स अवेलेबल है। अभी भी अगर आपको लग रहा हो कि ये गलत है तो चलिए हम IRCTC साइट के ऊपर जाके लॉगिन कर लेते हैं अपनी आईडी को। और ये देखिए मैंने अपनी क्रेडेंशियल डाल दिए हैं। लॉगिन फेयर, लॉगिन की डिटेल्स गलत है, एक बार फिर देख लेता हूँ क्या डिटेल है। कैपिटल में W6H6AY कैप्चा मैंने डाल दिया है और ये अंदर आ चुका हूँ मैं लॉगिन आईडी में। मैंने अभी आपको बताया था नर्मदा एक्सप्रेस के बारे में, देख लेते हैं। ये नर्मदा एक्सप्रेस ट्रेन है, इसमें मैं स्लीपर क्लास में अभी देखा है 87 सीट्स अवेलेबल है। अब मैं चले जाता हूँ यहाँ पर और यहाँ पर लिख देता हूँ मैं इंदौर, सिलेक्ट किया मैंने। फिर भोपाल, भोपाल का कोड सिलेक्ट कर लिया मैंने। उसके बाद आज की तारीख फिर से देख लीजिए दोस्तों, 11 तारीख, लाइव डेमो चल रहा है। सबमिट, ये मेरे सामने लिस्ट आ चुकी है ट्रेन की। बात करते हैं नर्मदा एक्सप्रेस की, जो 5:15 पे छूटने वाली है। और ये स्लीपर क्लास पे गया मैं,
ये दोस्तों देख लीजिए 87 सीट्स अभी अवेलेबल है। बुक नाउ पे क्लिक करिए, आपकी डिटेल्स भरिए और 100% टिकट बुक होगी आपकी। और इसके आगे डिटेल्स तो वही है जो आप हमेशा रेलवे रिजर्वेशन करते हैं, उसी तरीके से बुक करना है। यहाँ आपको नाम लिखना है अपना, इसके आगे एज लिखना है, जेंडर लिखना है, बर्थ का प्रेफरेंस देना चाहे दे सकते हैं, और फिर उसको सबमिट करके आगे आप पेमेंट करिए। आपकी टिकट 100% कन्फर्म बुक होगी। अगर आप चाहे तो मैं इसके आगे का भी डेमो आपको दे देता हूँ। ये मैंने बुक कर लिया है। ये देखिए सारी फॉर्मेलिटीज़ फिल करके, सारी डिटेल्स फिल करके मैं आगे बढ़ा, और यहाँ पर मैंने ये B15AJ ये कैप्चा मैंने इसमें डाल दिया है। उसके बाद नेक्स्ट किया है। ये दीजिए दोस्तों, यस, मेरी टिकट जो है वो कंफर्म बुक हो चुकी है। बस मुझे अब पेमेंट करना है, मुझे सीट नंबर अलॉट हो जाएगा और मेरी टिकट बुक हो जाएगी। डायरेक्टली पेमेंट की गेटवे आ चुकी है, पेमेंट स्क्रीन आपके सामने आ चुकी है। तो दोस्तों मैंने जो इसके पहले वीडियो बनाया था वो भी लाइव था, और आज का वीडियो भी लाइव है दोस्तों। देखिए आप डेट भी देख सकते हैं और टाइम देख सकते हैं। इंदौर से भोपाल की रिजर्वेशन किया है मैंने। तो दोस्तों इस तरीके से आप कहीं भी जाने के लिए सेम डे की टिकट आप इस तरीके से चेक करके बुक कर सकते हैं दोस्तों। इसके पहले का वीडियो भी रियल था, आज का वीडियो भी रियल है, लाइव डेमो है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।